फॉली के जो इफेक्टिव आप हर फिल्म में हर सीरियल में सुनते हैं देखते हैं और उसे एंजॉय करते हैं। फॉली है जो एक साउंड का पार्ट है जिन्हें आप फेक साउंड भी कह सकते हो। एक फिल्म में कम से कम 10-15 हज़ार फॉली साउंड होते हैं। तो ये फॉली साउंड एग्जैक्टली होते क्या है, फिल्म में जो हरकतें होती है ना इन्हें आवाज़ देने का फॉली साउंड काम करता है। जैसे किसी ने दरवाज़ा खोल दिया तो हमें दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आती है, गाड़ी का अगर ब्रेक भी लग गया तो ब्रेक लगने की भी एक आवाज़ आती है। जो सारी छोटी मोटी आवाज़ें हम अलग से रिकॉर्ड कर देते हैं, जिन आवाज़ों को हम एक्चुअल में रिकॉर्ड नहीं कर सकते, उन आवाज़ों को बनाया जाता है, क्रिएट किया जाता है अलग अलग प्रॉप्स यूज़ करके। तो यहाँ पे कुछ फॉली फिर आपको दिखाने वाला हूँ मैं। आपने मिशन मंगल मूवी देखा है क्या किसी ने यहाँ पे? उससे ज़्यादा करके हमने जो आवाज़ सुनी थी वो है रॉकेट की आवाज़। ये भी एक फॉली साउंड है, हम उससे भी एक्चुअल में रिकॉर्ड नहीं कर सकते। तो ये आवाज़ किस तरह से बनी होगी आइए देखते हैं वीडियो के साथ। ये जो वीडियो देख रहे हो इसे आवाज़ नहीं है, आवाज़ हम इस माइक से देंगे जिसे फॉली साउंड कहते हैं। तो किस प्रकार से फेक साउंड रिकॉर्ड होता है फिल्मों में। कुछ इस तरीके से ये फॉली साउंड रिकॉर्ड होता है फिल्मों में। ये तो यहाँ पे आपको रॉ ऑडियो सुना रहा हूँ, मतलब डायरेक्टली ऑडियो सुना रहा हूँ, पर आप जो फिल्म देखते हो ना उसमें जो फॉली साउंड का काम होता है बहुत बारीकी से किया जाता है। मतलब इस आवाज़ को पहले रिकॉर्ड कर लिया जाता है, फिर एडिट रूम में एडिट किया जाता है वीडियो के साथ, तब जाकर ये आवाज़ें आप सुनते हैं, देखते हैं और उसे एंजॉय करते हैं। जैसे 90% फिल्मों में ना फाइट सीन्स होते हैं, हर मौके पे एक आवाज़ आती है, किसी गर्दन मरोड़ी जाती है, किसी का हाथ तोड़ा जाता है तो एक आवाज़ आती है, जो कि रियल लाइफ में पॉसिबल है क्या? किसी ने सुना है हड्डी टूटने का आवाज़? पर ये जो आवाज़ है हम अलग से रिकॉर्ड कर देते हैं और ये हड्डी टूटने की आवाज़ कुछ इस तरह से रिकॉर्ड होती है। हमारा सारा दिन फाइट के ऊपर होता है, हीरो के ऊपर होता है, पर बैकग्राउंड में जो हड्डी टूटने की आवाज़ यही से आती है और यही आवाज़ सुन के हम एंजॉय करते हैं, जिसे फॉली साउंड कहते हैं। वैसे एक फिल्म में कम से कम 10-15 हज़ार फॉली इफेक्ट होते हैं, तो सारे तो नहीं दिखा पाऊंगा, कुछ गिने चिने दिखाऊंगा आपको मैं। जब भी आप स्क्रीन पे कोई आग का सीन होता है, जब आग दिखती है हमें तो आग की आवाज़ आती है, ये भी एक फॉली साउंड है, हम उससे भी एक्चुअल में रिकॉर्ड नहीं कर सकते। और ये फॉली साउंड रिकॉर्ड करने के लिए सिंपल सा मेरे पास एक कागज़ का टुकड़ा, इसकी वजह से फॉली साउंड रिकॉर्ड होता है। तो किस प्रकार से इफेक्ट आएगा ये कुछ इस तरीके से ये फॉली साउंड रिकॉर्ड हो रहा है। और मैंने जैसे बताया कि 10-15 हज़ार फॉली इफेक्ट होते हैं एक फिल्म में, और ऐसे आवाज़ें रिकॉर्ड करने के लिए एक बस स्टूडियो होना बहुत ज़रूरी है। जैसे डबिंग के स्टूडियो होते हैं, रिकॉर्डिंग के स्टूडियो होते हैं, वैसे फॉली के भी स्टूडियो होते हैं। तो स्टूडियो में इसकी रिकॉर्डिंग कैसे होती है, किस तरह से आवाज़ें क्रिएट करते हैं, देखेंगे एक शॉर्ट वीडियो के जरिए। होप्स फॉली इफेक्ट होते कैसे और उसको फिल्म में यूज़ कैसे करते हैं आपको समझ में आया होगा और कुछ नया देखने को मिला होगा। थैंक यू।